ये छोटी सी शॉर्ट वीडियो है नाइट ड्राइविंग के ऊपर। जैसे सामने से गाड़ी आ रही है तो सबसे पहले आप उसे डिपर दें, ठीक है। अगर वो बंदा लो बीम कर दे तो बहुत अच्छी बात है, लेकिन सामने से गाड़ी आ रही है, जैसे आजकल हर एक गाड़ी में एलईडी लाइट्स आ रही है। अब देखो इसे, ये लाइट मेरे सीधे आंखों में जा रही है और ये बंदा मान ही नहीं रहा है। मतलब ऐसे ऐसे बंदों की क्या ही कहना, सीधे लाइट आंखों में चुभती है। तो मैं क्या करता हूँ इस टाइम में ना, मैं गाड़ी की लाइट्स के देखने के बाद, वेरी गुड इसने डिपर दिया, मैं इस लाइन को फॉलो करता हूँ, क्योंकि रोड जैसे जैसे कर्व लेती है, जैसे जैसे मुड़ती है, ये लाइट भी उसी ढंग से मुड़ती है। तो आप ना इस वाइट पट्टी को देखना ज्यादा प्रेफर करें, लाइट को छोड़ दे, ठीक है, ताकि अब एक बेटर जजमेंट मिल सके। वीडियो कैसे लगी एक बार मुझे कमेंट करके जरूर बताएं।